एक बार रावण को सूचना पहुंची कि विभीषण ने पूरे महल में राम राम लिखा रखा, आपका विरोधी है। पहुंचे मंदोदरी के साथ, प्रणाम किया, ये क्या लिखा देखा, ये क्या मेरे शत्रु का नाम? बोले नहीं भैया, किसने कहा शत्रु? बोले राम लिखा, राम माँ। बोले रा से रावण आप और माँ से मंदोदरी। ए चतुर, राम ही बजे तो चतुर। बड़ा प्रसन्न हुआ, भक्ति अपनी गुप्त रख ली है, प्रकाशित करोगे गला कट जाएगा। शांत, हमें छाप नहीं लगा ली कि हम भक्त हैं, फिर चेकिंग हो जाएगी कि हो कि नहीं।